दोस्तों ये दोनों जा रहा होता है, तभी लड़की एक लड़के से टकरा जाती है और उस लड़के का ढेर सारे पैसे गिर जाता है। उसके बाद लड़की पैसे देखकर पैसे उठाने लगती है। फिर लड़का कहता आपने मेरी मदद की है तो मेरे साथ कॉफी पियोगे। तभी लड़की का बॉयफ्रेंड कहता वो नहीं जाएगी, लेकिन लड़की उसका बात नहीं मानती है और उस लड़के के साथ चली जाती है। उसके बाद ये दोनों कॉफी पी लेते हैं और लड़का उसे अपने घर ले जाने लगता है। लेकिन आगे जो लड़की के साथ हुआ उसे देखकर कसम से यार तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। उससे पहले माँ के लिए तो वीडियो सभी लाइक कर देते हैं, लेकिन आज देखते हैं पापा के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कौन करेगा। प्लीज यार कर दो, 1 सेकंड में लाइक हो जाएगा। गाइस जब लड़का उसे घर लाता है तो वहाँ पे उसका बॉयफ्रेंड होता है। फिर कहता है ये लड़का ड्राइवर है मेरा और ये घर मेरा है।